बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हर्बलिस्ट मोहम्मद फ़याज़ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की मेरी वीडियो दमे के हवाले से है। जिन हज़रात को दमा है, बलगमी खांसी है, अमल तनफ़ुस के निज़ाम में बिगाड़ आ गया है, उनके हवाले से एक बेहतरीन एक ऐसा हर्बल टिप बताऊँगा जिसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह दमा भी ख़त्म होगा और बलगमी खांसी भी ठीक होगी। ऐसी दमा कहते किसे हैं, यानी कि अमल तनफ़ुस में जब बिगाड़ आए, फेफड़े ठीक तरह से जो आपके फेफड़े हैं वो ठीक तरह से ऑक्सीजन ना ले पाएँ, ऑक्सीजन की कमी फेफड़ों में, तो तब जाके बिगाड़ आता है सांस लेने में। तो बाज़ का छाती का जकड़ जाना, अक्सर ये मर्ज़ सर्दियों में होता है, शिद्दत इख्तियार करता है, मतलब बलगमी मिजाज। ये ज़्यादातर बलगमी मिजाज के लोग होते हैं, यानी कि सर तरह के लोग होते हैं जिनके जिस्म में बलगम ज़्यादा बनती है, जिनकी छाती जाम रहती है और सांस लेते वक्त सीटियों की आवाज़ आती है, उनके साथ ये मसला होता है। ये एक्चुअली कुछ की जो हैं ये सांस लेने की नालियाँ वो बचपन से ही तंग होती हैं, उनके साथ मसला होता है। वो ऐसा जो बढ़ते जाएँ ये तो ठीक हो जाएगा, लेकिन अक्सर हमारे माशरे में पाया गया है कि जी दमा दम के साथ जाता है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप खुराक अच्छी रखें, अपनी खुराक को चेंज करें, तो इंशाल्लाह दमा बहुत जल्दी रफ़ा हो जाएगा आपके जिस्म से। और बलगमी खांसी का सबसे पहले, दमा है जिनको साथ बलगमी खांसी है, बलगमी खांसी का सबसे पहले इलाज करना चाहिए। मतलब कि बलगम मिजाज वाले लोग ज़्यादातर गोश्त का इस्तेमाल करें, अंडों का इस्तेमाल करें, और ये जो पत्तों वाली सब्ज़ियाँ हैं, पालक का इस्तेमाल ज़्यादा करें। दूध फ़िलहाल ना पिएँ, ठीक है, जब तक बलगम है। और गर्म खुश्क चीज़ों का जिनका मिजाज है, करेले ज़्यादा खाएं। तो जो खुश्की जिस्म में सफ़रा पैदा करती हैं चीज़ें वो खाएं, तो बलगमी खांसी दूर हो जाती है। तो इसके हवाले से एक बेहतरीन हर्बल टिप है। उसकी तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों से पर्सनल रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाज़मी प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। नुस्खा नोट फरमा लें। नुस्खा उम्मुल शिफा, शंगरफ रूमी 10 ग्राम, फुलफुल स्याह 10 ग्राम, फुलफुल दराज 6 ग्राम, मिस्री 10 ग्राम। ये तमाम चीज़ें आपको हर्बल स्टोर से, पंसार स्टोर से आसानी से मिल जाएंगी। तरकीब तैयारी ये है कि तमाम अद्वियात का अपने सफ़ूफ़ कर लेना है और अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और खरल भी करना है। आप लोग खरल नहीं कर सकते इसको, क्योंकि ये शंगरफ रूमी थोड़ा जहर होता है। इसको आप किसी मुस्लिम हकीम, आपके एरिया में जो अच्छा हकीम है, उनसे आप ये नुस्खा तैयार करवा लें। ये वाला नुस्खा आप इसका स्क्रीनशॉट्स ले लें, ये नुस्खा आप उनसे तैयार करवा लें, तो इंशाल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट देगा। ये आपने जो बड़े हज़रात हैं, यानी कि 18 साल से अबव जिनकी एज है, वो 1-1 ग्राम पानी के साथ लें, गर्म पानी के साथ लें सुबह शाम। और जो छोटे बच्चे हैं, यानी कि साल से लेकर 10 साल तक, तो उनके लिए सिर्फ दिन में एक बार 1/2 ग्राम है पानी के साथ लें। तो इससे ज़्यादा मकदार नहीं लेनी, वरना नुकसान के आप खुद ज़िम्मेदार होंगे। जितनी मैंने मकदार बताई है इतनी मकदार ठीक है, बॉडी एडजस्ट कर सकती है। इससे ज़्यादा मकदार लेंगे तो इसके नुकसान की ज़िम्मेदार आप खुद हैं। अपने मालिज से मशवरे के किए बगैर आपके एरिया में जो मुस्लिम हकीम है या कोई डॉक्टर है, उनसे आप ये नुस्खा तैयार करवा लें, इंशाल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट देगा। ये लेसदार चीज़ें और बलगमी चीज़ों से परहेज़ करें जो बलगम बनाती हैं, जैसे आलू हो गया, ठीक है, लोबिया हो गया, दालें हो गई, ये बलगम पैदा करती हैं। इन चीज़ों, केले का इस्तेमाल ना करें, इन चीज़ों से परहेज़ करें। शहद का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। शहद आप जो दमे के मरीज़ हैं उनके लिए बेहतरीन है। अगर आपको बेरी का शहद कहीं से मिल जाए तो सोने पे सुहागा है। अगर बेरी की शहद के में ये 1/2 ग्राम आप लें, रख के ऊपर से नीम गर्म पानी पिएँ, तो बेहतरीन रिज़ल्ट आपको 21 रोज़ में बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिल जाएगा। जिन दोस्तों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है वो लाइक ज़रूर कर दें, और जो समझते हैं उनका कोई प्यारा इस मर्ज़ में मुब्तला है तो उसके साथ ज़रूर शेयर करें, और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह आपका हामी व नसीर। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह।